दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रहा है, इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप किसी को भी कॉल लगाते हैं, कॉल लग जाता है, सामने वाले ने कॉल को रिसीव कर लिया लेकिन आपका जो आवाज़ है उसे सुनाई नहीं दे रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क, तो आपको मोबाइल नेटवर्क को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद अगर आपके फ़ोन में दो सिम लगा होगा तो यहाँ पर आपको दोनों सिम यहाँ पे शो करेगा। तो आपको जो भी सिम से प्रॉब्लम आ रहा है, कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रहा है, उस सिम को यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सिम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वॉइस कॉल, तो आपको इस सेटिंग को ऑन रखना है। ऑलरेडी यहाँ पे सेटिंग ऑन है तो आपको इस सेटिंग को ऑन रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रीपेड नेटवर्क टाइप, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको 4G पे सेट कर देना है। अगर आपका मोबाइल 5G होगा तो आपको 5G पे सेट कर देना है। अगर आपका फ़ोन 4G होगा तो यहाँ पर आपको 4G पर आपको सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम, तो यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में यहाँ पर आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है। 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट एक्सेस पॉइंट, तो आपको यहाँ पे रीसेट एक्सेस पॉइंट पे क्लिक करके इसे आपको डिलीट कर देना है। यहाँ पर आपको रीसेट कर देना है एक्सेस पॉइंट को। यहाँ पे करने के बाद अब दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में ही एक ऑप्शन मिलेगा ऑपरेटर, तो आपको ऑपरेटर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑटो सेलेक्ट सेटिंग को यहाँ पर आपको ऑन रखना है। अगर सेटिंग ऑफ होगा तो आपको सेटिंग को ऑन कर देना है। यहाँ पर आप सेटिंग को ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ से आप सेटिंग ऐप के अंदर से यहाँ से बाहर आ जाइएगा। बाहर आने के बाद अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में आपको गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। मैं यहाँ से गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार पर यहाँ पर आपको टाइप करना है। आपको क्या टाइप करना है, फ़ोन। तो चलिए मैं यहाँ पे फ़ोन यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। फ़ोन जैसे ही आप टाइप करेंगे तो फ़ोन का जो गूगल का ऑफिशियल ऐप होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन नाम से, यह गूगल का ऑफिशियल ऐप है फ़ोन डायलर, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर फ़ोन डायलर यहाँ पे अपडेट नहीं होगा तो यहाँ से आप अपडेट कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे फ़ोन डायलर को अपडेट कर लिया। अब दोस्तों आप किसी को भी फ़ोन लगाएंगे तो आवाज़ आने लगेगा। अगर इससे भी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रहा है, अगर आप किसी को कॉल कर रहे हैं और आवाज़ नहीं जा रहा है, तो इसके लिए यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद एक और आपको सेटिंग कर लेना है अपने फ़ोन में। यहाँ पर आपको एयरप्लेन मोड को ऑन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एयरप्लेन मोड या फ्लाइट मोड, दोनों एक ही होता है। तो आपको 30 सेकंडों के लिए एयरप्लेन मोड को ऑन करना है, तो यहाँ से नेटवर्क चला जाएगा। आपको 30 सेकंडों के लिए एयरप्लेन मोड को ऑन रखना है। ऑन रखने के बाद आप 30 सेकंडों के बाद एयरप्लेन मोड को ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद जो नेटवर्क इशू होगा, नेटवर्क से कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको एक और सेटिंग कर लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको फ़ोन डायलर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, तो आपको फ़ोन डायलर पे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप इन्फो, या बगल में आपको आई वाला आइकन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा परमिशन, तो आपको परमिशन पे क्लिक करना है। परमिशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा फ़ोन डायलर का यहाँ पे परमिशन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको कौन कौन से परमिशन को आपको अलाउ रखना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे सभी परमिशन में आपको अलाउ दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आपको कॉल लॉन्ग्स पे क्लिक करके इस परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा माइक्रोफोन, तो आपको माइक्रोफोन पे क्लिक करके यहाँ पे परमिशन को अलाउ पर सेट कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अलाउ पे सेट किया है। उसके बाद ये दोस्तों इतना सारा सेटिंग करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके आपको अपने फ़ोन को रिबूट या रीस्टार्ट कर लेना है, यानी फ़ोन को बंद करके आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों देखेंगे आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगा। अगर आपको कोई भी कॉल करेगा तो आपको आवाज़ भी सुनाई देगा और सामने वाले को भी आवाज़ का पता चलेगा। दोस्तों अगर आपने इतना सारा सेटिंग कर लिया, लेकिन अगर आप किसी को कॉल कर रहे हैं और उसे आपका आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है, तो इसका यह मतलब है कि आपका फ़ोन का जो माइक है वो माइक ख़राब हो चुका है। तो आप अपने आसपास के रिपेयरिंग सेंटर पे ले जाइए और वहाँ पर अपना प्रॉब्लम बताइए कि हम किसी को कॉल कर रहे हैं तो उसे आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है, तो वो आपके प्रॉब्लम को सोल्व कर देंगे। अगर फ़ोन का वारंटी है, गारंटी है,
तो आप अपने फ़ोन के रिपेयरिंग सेंटर में ले जाइए, यानी सर्विस सेंटर में ले जाइए और अपना प्रॉब्लम बताइए, वो आपके प्रॉब्लम को सोल्व कर देंगे। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।